हाय गाइज अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई एम फर्रुख सैफ। तो फाइनली गाइज भाई कश्ती के पास पहुंच गए हैं। ठीक है, ये देखो गाइज। तो इधर गाइज अब ट्रैक्टर को लेके जा रहे हैं हम कच्चे के साइड। ठीक है, और ये वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। ठीक है गाइज, इधर अब ट्रैक्टर को भाई कश्ती पर ला के ठीक है दूसरी साइड लेके जाएंगे दरिया के। ठीक है, ये देखो ये दरिया है। ठीक है, तो इस साइड से मतलब कि इस साइड से गाइज इस साइड ले चलेंगे। तो गाइज ये वीडियो एंड तक देखना, बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो होने वाला है। ठीक है, ये देखो गाइज ट्रैक्टर वगैरह ये सामने खड़े हैं। ठीक है, ये देखो। तो गाइज कश्ती वगैरह आए हुए हैं। ठीक है, और बंदे वगैरह हैं उधर, तो वो उतरे। तो फिर इंशाल्लाह हम ट्रैक्टर को लाद करके मतलब कि दूसरी साइड ले चलेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखना। चलो वीडियो को करते हैं स्टार्ट। कश्ती ठीक है, इस कश्ती पर भाई हमने इस ट्रैक्टर को लेके जाना है। ठीक है, ये ट्रैक्टर है गाइस। ठीक है, इसके पीछे सामान वगैरह भी है और ये ट्रैक्टर भी है। तो गाइस ये कश्ती है, इस कश्ती पर हम इसको लेके चलेंगे इस साइड से दूसरी साइड। ठीक है, ये इधर इस साइड। इधर कश्ती पर भाई लेके आए हैं दूसरे साइड से गाय। ठीक है, इस साइड से ना कच्चे वाले लेके आए हैं गाय। तो गई इधर एक गाय गिर गया। ठीक है, अब उसको निकाल रहे हैं बाहर। ठीक है, ये देखो गई, ये है सामने। तो फाइनली उसको भी निकाल लिया गया। ठीक है, अब हम भाई अपना सामान वगैरह कश्ती के ऊपर रख रहे हैं। ठीक है, और ट्रैक्टर फिर ऊपर मतलब कि चलाएंगे। और आपने वीडियो एंड तक देखना है, बहुत ही ज़बरदस्त और भाई कमाल का वीडियो है। ठीक है, आज का कच्चे का। ठीक है, अब क्रॉस और हाल रख रहे हैं ऊपर। ठीक है, ये देखो गाइस, अब क्रॉस को उठा रहे हैं हाल पर से। ठीक है, ये देखो। तो फाइनली गाइज अब भाई टाइम आ गया ट्रैक्टर ऊपर भाई चढ़ाने का। ठीक है, अब गाइज ट्रैक्टर चढ़ा रहे हैं कश्ती पर। ठीक है, ये देखो। तो फाइनली गाइस भाई ट्रैक्टर चढ़ गया कश्ती पर। ठीक है, ये देखो गाइस कश्ती पर ये चढ़ा हुआ है ट्रैक्टर। ये देखो, तो सामान वगैरह भी मतलब कि रख लिया कश्ती पर। ये देखो हाल और क्रॉस भी। तो गाइस आप थोड़ा बहुत सेटअप वगैरह करें। ठीक है, टायर बंद करें गाड़ी के, जो आगे पीछे ना हिले। तो गाइस अभी चलेंगे गाइस कच्चे के साइड।
तो फैमिली गाइस आप भाई हो रहे हैं रवाना, ठीक है, कच्चे की तरफ, ठीक है, सब कुछ ओके हो गया है। तो फाइनली गाइज भाई कच्चा में पहुंच गए हैं, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह सही सलामत गाइज कश्ती आके पहुंची है इधर। तो गाइज अब लास्ट मतलब के मिशन है गाड़ी को नीचे उतारना, फिर उतार के गाइज गाड़ी इस साइड जाएगी, ठीक है, फिर भाई मतलब कि कज़न कल से काम शुरू कर देगा कच्चे में ज़मीन वगैरह बनाना। तो गाइज अब इसको बस उतारना है, ठीक है। तो गाइस अब भाई ट्रैक्टर नीचे उतर गया है, अब बाकी रहते हैं भाई ये हाल और क्रास, ठीक है। तो गाइस ट्रैक्टर उतारने के टाइम का सीन देखा होगा आप लोगों ने, कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताना। तो गाइस बाकी ये दोनों उतार के फिर भाई ये मतलब कि रवाना हो जाएगा आगे की तरफ। तो गाइस ये क्रास में ही लेके आए हैं, ठीक है भाई, काफ़ी मुश्किल था उतारना। तो अब बाकी रह गया हाल, ठीक है। तो फाइनली गाइस भाई सब कुछ उतार लिया गया है, ठीक है भाई, हाल क्रास ट्रैक्टर और सब कुछ उतार लिया। तो गाइस अब हम हो रहे हैं वापस रवाना, ठीक है, हमारी बाइक इस साइड खड़ी है, ठीक है। तो गाइस अब थोड़ा बहुत सामान है मतलब कि 4 पे वगैरह और थोड़ा डीजल वगैरह वो बस उतारे, फिर भाई हम हो रहे हैं रवाना। तो गाइस वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताना। तो फाइनली गाइस भाई इस साइड पहुंच गए हैं, ठीक है। तो अब इस जगह को कर रहे हैं अल्लाह हाफिज। यार यहाँ का सीन चेक करो, मेरा नहीं, यहाँ का सीन चेक करवा, मेरा हाल वैसे बेहाल है। तो गाइस ये चेक करो, ठीक है, जो माल में वैसे कच्चे का इलाका है भाई, बहुत ही वीआईपी पर सुकून इलाका। ये चेक करो, यहाँ पर पानी आ जाता है इस जगह पर। तो गाइस अब चल रहे हैं आगे घर, ठीक है, आप लोगों को चल के घर ही सीधा मिलेंगे, तब तक के लिए बाय। तो गाइस ये था आज का हमारा व्लॉग, जिसमें आपने देखा है कि हम ट्रैक्टर को भाई लेकर गए हैं कच्चे में। तो इंशाल्लाह तकरीबन 3-4 दिनों के बाद फिर से हम कच्चे में जाने वाले हैं। तो गाइस उसी वीडियो का इंतजार करना, ये आप न्यू और जगह पे जाएंगे कच्चे में, ठीक है। तो गाइस वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, बाय।